जिसने भी इस इस मशीन को वीडियो को बनाया है उसको बड़े फांसी देखिए होनी चाहिए मशीन यार, जिसने क्योंकि भी देखो बनाई ये है, देखिए मशीन बड़े बड़े सालों से पेड़ों लगाए को हुए कैसे बड़े बड़े गाजर पेड़ों को मूली की कैसे तरह गाजर मूली की तरह छील छील रद्द कर कर वेस्ट कर वेस्ट देती कर है। ये है देती है। कंप्रेशर देखिए मशीन, इसका कंप्रेसर इस्तेमाल किसी भी मशीन है चीज को इसमें। दबाकर उसके साइज को कम करने के लिए किया जाता है ताकि ज्यादा सामान कम जगह में आ सके। अक्सर ऐसे सीमेंट्स के पाइप उतारते समय टूट जाते हैं, तो उन्हें टूटने से बचाने के लिए इस गाड़ी को बनाया गया है, जो कि देखो पाइप को कितने आराम से बिना तोड़े देखिए उतार बहुत देती ही है। मजा देखो जो आने वाला पानी के है। पाउच मार्केट में आते हैं उनको इसी मशीन से पैक किया जाता है, और इसको पैक करने का प्रोसेस देखो कितना